बड़ी मछली को लाल तरबूज दो, जिनी को हरा तरबूज चाहिए, हरा मतलब ताजगी। टोटो को दो नारंगी तरबूज, एकदम सूरज जैसा चमकदार। मिमी को मिला बैंगनी तरबूज। अरे नहीं, कुछ तो गड़बड़ हो गई। मिमी बोलती है मुझे बैंगनी नहीं पसंद। तो क्या तुम्हें गुलाबी तरबूज चाहिए? नहीं, वो भी नहीं। तो फिर मुझे चाहिए पीला तरबूज, एकदम धूप जैसा। लो मिमी, ये रहा तुम्हारा पीला तरबूज, शहद चखो। चूजे चूजे मम्मा कहती है जल्दी बढ़ो। अब आई बड़ी मछली फिर से, मेरा तरबूज कौन सा है? मुझे चाहिए गहरा पीला तरबूज जो सबसे मीठा हो। लो बड़ी मछली, ये रहा तुम्हारा फेवरेट। अब बारी है लूना की, मुझे चाहिए गुलाबी तरबूज, एकदम प्यारा और मीठा। और ये रहा नीला तरबूज हमारे रियो के लिए। नीला मतलब ठंडा और कूल। और सब बोलते हैं चूजे चूजे रात को जल्दी सो जाना, कल मेहनत करके बनना सुपरस्टार।